कभी मैदान नहीं हुआ जो हमें हरा सके, ऐसा माई का लाल पैदा नहीं हुआ। ये है आकाश डीजे। check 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 हमारे सामने बजाओगे ना तो तुमको मिर्गी आ जाएगी और फिर तुमको जूता सुधारना पड़ेगा। सुनो फूल। गोरे औकात होए तो लो, नहीं तो बंद कर अपन जनरेटर। यह सौरभ के लिए। पूरे उत्तर प्रदेश के मशहूर गाड़ुओं 100 के नोट ले और 65 वाली पी के सो जाओ। डीजे मत बजाओ, तुम्हारी औकात के बाहर है। सुनो, यह है फूल जो है मेरे पास।